सावन मास चल रहा है और करीब करीब हर सनातनी भगवान शिव की पूजा में लगा हुआ है। मैं आपको आज जो बात शेयर करने जा रहा हूँ वो शायद आप लोगों को जानकारी में निश्चित रूप से होगी, परंतु फिर भी मैंने मुनासिब समझा कि जो यंग जेनरेशन है, जो पुराने लोगों के साथ कम रहे हुए हैं या जिनको मंदिरों में कुछ बताया नहीं जाता है, ऐसे में उनसे भगवान शिव को जल अभिषेक करने में कोई गलती ना हो जाए, इसलिए उस गलती से बचने के लिए मैं कुछ बिंदु शेयर कर रहा हूँ। जब आप शिवलिंग पर जल चढ़ाएं तो पहली बात तो यह ध्यान रखें कि आपका मुख उत्तर की तरफ होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि आप यदि उत्तर की तरफ मुंह नहीं रखना चाहते हैं तो पूरब में खड़े होकर पश्चिम की तरफ मुंह रखें और जलाभिषेक करें। लेकिन कभी भी जलाभिषेक आप पश्चिम में खड़े होकर ना करें और ना ही उत्तर में खड़े होकर आप जलाभिषेक करें। अगली बात जो आपको शिव जी की पूजा में ध्यान रखनी है वह यह है कि आप यदि जल और दूध दोनों से जलाभिषेक अपने अभिषेक करते हैं तो आप दूध अलग पात्र में ले जाएं और जल तांबे के पात्र में ले जाएं। कभी भी तांबे के पात्र में जल के साथ दूध मिलाकर अभिषेक नहीं किया जाता है। अभिषेक करते समय आपको किस मंत्र का जप करना उत्तम रहता है, जैसा कि शिव पुराण में उल्लेख मिलता है कि जब आप शिवलिंग का अभिषेक करें तो मात्र केवल प्रणव अर्थात मंत्र का ही जप करें। यहाँ पंचाक्षर मंत्र का जप शिव पुराण में नहीं बताया गया है। जब आप साकार शिव की पूजा करें, यानी कि मूर्ति के रूप में या चित्र के रूप में जब भगवान शंकर हो, तब उस समय आपको पंचाक्षर मंत्र का जप करना उत्तम रहता है। शिव जी के जो प्रसाद आप शिवलिंग पर चढ़ाते हैं वह ग्रहण करने योग्य नहीं होता है, लेकिन जो प्रसाद आप साइड में रख लेते हैं वह ग्रहण करने योग्य होता है। जब आप मंदिर में प्रवेश करते हैं तो जाते समय ही केवल घंटी बजाए, वापसी में आते समय कभी भी घंटी नहीं बजाए। ध्यान रहे, अगर हम इन छोटी छोटी सी बातों का ख्याल रखते हैं, सावधानी रखते हैं, तो शिव पूजा हमारी पूर्ण मानी जाएगी। आप बखूबी वाकिफ़ होंगे कि शिवलिंग के अर्ध परिक्रमा की जाती है, कभी भी पूर्ण परिक्रमा नहीं की जाती है। जेरेरी को जहाँ से जल गिरता है और जिस दिशा में जा रहा है उसको कभी भी लांघना नहीं चाहिए, घोर पाप लगता है। मैं उम्मीद लेकर चलता हूँ कि आपको शिव पूजा से संबंधित ये कुछ बिंदु समझ में आए होंगे। जय श्री कृष्ण।